मैं उमेशचंद गणेश चित्रमणि महापौर प्रयागराज आप सभी का अभिनंदन करते हुए निवेदन करता हूँ। प्रयागराज देश दुनिया का सबसे बड़ा आध्यात्मिक चेतना का केंद्र है। यह शहर स्वच्छ बने, साफ सुथरा बने, सुसज्जित बने। इस नाते हम सभी लोगों की व्यापक इस भूमिका के तहत मैं आप सभी समाज के मजदूरों से, व्यापारी भाइयों से निवेदन करता हूँ कि आप सब लोग कूड़े का तय समय पर निस्तारण करें, अपने दुकानों के सामने डस्टबिन रखें और डोर टू डोर कूड़ा कलेक्शन करने वाले कर्मियों को कूड़ा देने का काम करें। इस प्रकार से हम सब लोग समाज को जागरूक करने का काम करेंगे तो निश्चित रूप से शहर हमारा स्वच्छ, साफ सुथरा और पूरी दुनिया को आकर्षित करने वाला शहर बनेगा। आप सबका बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। प्लास्टिक का प्रयोग न करें और अपने आसपास दुकानों के बाहर गंदगी न करें। आप सभी के योगदान से ही प्रयागराज स्वच्छ हो पाएगा और हमें स्वच्छता के नाते